गजब का सुंदर केक लग रहा है और इसकी सुंदरता तो देखिए, चंपा है, चमेली है, गुलाब है, परंतु इतना सुंदर केक और इतने गजब के फूल बनाए कैसे गए। ये देखिएगा कितने अच्छे पीले फूल हैं, लाल फूल हैं, गुलाबी फूल हैं। इन सभी फूलों से मिलकर कितना सुंदर केक बनाया। लेकिन यह बेकरी बनाया कैसे गया, इतने अच्छे अच्छे फूल कैसे बनाए गए, कुछ लाल बनाए गए, कुछ पीले बनाए गए, इन पे इतना अच्छा कलर कैसे आया। इन्हीं सब चीज़ों को जानने के लिए आप वीडियो से चिपक कर बैठे रहें और इतनी सुंदर और बढ़िया रेसिपी का एंजॉय लेते रहें। हाय गाइज, आपके अपने चैनल ट्रिब्यूट में एक बार स्वागत है। आज दोस्तों हम सीधा आपको बेकरी ले चलते हैं और देखते हैं वहाँ केक को जो है कैसे डेकोरेट किया जाता है, कैसे उस पर फूल बनाए जाते हैं और कैसे उसको सजाया जाता है। चलिए तो फिर सीधा बेकरी चलते हैं, लेकिन रुकिए इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें क्योंकि वीडियो आपको बहुत पसंद आने वाला है। और अगर इसी तरीके की रेसिपी देखनी तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लें और उसके बगल में जो घंटा यानी कि बेल आइकन उसे जरूर दबा दें ताकि आप तक लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले हमारे पहुँच सकें। सबसे पहले केक के स्पंज को स्टैंड पे रख दिया, उसके बाद इसके ऊपर शुगर सिरप यानी कि चाशनी डाल दी। यह बिल्कुल पतली चाशनी है, इससे इसका वजन भी बढ़ जाएगा और केक भी सॉफ्ट हो जाएगा। यही करते हैं बेकरी वाले इसके वजन बढ़ाने के लिए कि इसके ऊपर शुगर सिरप डाल देते हैं। अब इसके किनारे पर फ्रेश क्रीम यानी कि जिसे व्हिप्ड क्रीम कहा जाता है वह फेंटी जा रही है। अब केक के ऊपर व्हिप्ड क्रीम डाली जा रही है, इसे फ्रेश क्रीम भी कहते हैं, और इसको इस तरीके से फैलाया जा रहा है। इनका जो स्टैंड होता है वो बहुत ही स्पीड से घूमता है और जो हमारे जो नॉर्मल जो हम लोग अमेज़ॉन वगैरह से स्टैंड मंगा लेते हैं वो इतनी अच्छी तरीके से नहीं घूमता है। ये मार्केट में इजीली मिल जाता है, लेकिन ये जो बड़ी बड़ी दुकानें हैं वहाँ पर मिलता है। अब ये हमारा एक पार्ट तो बन के तैयार हो गया है। ऐसे ही हमें इसे 3 पार्ट बनाना है, यानी कि इसको हमें तिमंजिला बनाना है। तो अब हम दूसरा पार्ट बना लेते हैं। इसके लिए भी इसी तरीके का स्पंज ले लिया है और उसके ऊपर व्हिप्ड क्रीम यानी कि फ्रेश क्रीम डाल दी है। अब हमारे केक का सबसे ऊपरी भाग बन रहा है। शेफ बहुत ही अच्छी तरीके से बनाते हैं, मैं तो इसे बिल्कुल नहीं बना पाऊँगा, लेकिन जो हमारे शेफ़ हैं वो बहुत ही अच्छी तरीके से इसको बनाते हैं क्योंकि उन्हें बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस होता है। हालांकि मैं धीरे धीरे उनसे सीख लूँगा, तब आपको बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी बताता जाऊँगा। अब जो हमारा ये वाला केक है इसको सबसे ऊपर रखा जाएगा बिल्कुल इस तरीके से। यह है केक के फूल हैं जो एक साइड रखे हुए हैं, मैंने आपको इन्हें भी दिखा दिया। अब इस केक पर ये इस तरीके से डिज़ाइन कर रहे हैं, ये ग्रीन कलर में डिज़ाइन कर रहे हैं, इसी तरीके से रेड कलर में करेंगे। आप कलर कोई भी मिला सकते हैं। अब ये इस तरीके से गोल गोल कर रहे हैं नीचे। यह शायद पिंक कलर का है, फिर इसके ऊपर ये दूसरा कलर करेंगे, फिर इसके ऊपर ये तीसरा कलर करेंगे। अब आपको दिखाते हैं जो फूल केक के लिए बनता है वो बेकरी पर कैसे बनता है। देखिएगा इस तरीके से बनता है, कितना आसानी से बन रहा है। लेकिन इन लोगों को एक्सपीरियंस है इसलिए बहुत ही आसानी से बना लेते हैं। हम लोगों को तो बिल्कुल एक्सपीरियंस नहीं है, इसको बनाने में ही नानी याद आ जाएगी। इसके ऊपर खाने वाला गुलाबी रंग छिड़क दिया। यह होली वाला रंग नहीं है, ना ही अबीर है, यह खाने वाला रंग है। अब इसी तरीके से हम दूसरा फूल भी तैयार कर लेते हैं। है ना कितना आसान फूल बनाना। इसी तरीके से हम तीसरा फूल भी बना लेते हैं। देखिएगा कितनी जल्दी बनता जा रहा है। अब हम गुलाब का फूल तैयार कर लेते हैं। देखिएगा कितनी आराम से बन रहा है और कितनी जल्दी बन रहा है। और इसके ऊपर छिड़क देते हैं लाल रंग यानी कि गुलाबी कलर, और इसे इस पे लगा देते हैं। अब ये फूल कौन सा बन रहा है, ये तो मुझे भाई पता नहीं कौन सा फूल बन रहा है। खैर जो भी हो, बहरहाल अच्छा लग रहा है। इसे भी उठाकर इस केक पर लगा देते हैं। ये भी फूल काफ़ी अच्छा लग रहा है। फिर इसी तरीके से एक और फूल बना लेते हैं, इस पर भी पीला कलर छिड़क देते हैं और इसे भी लगा देते हैं। फिर एक गुलाब बना दिया। देखिए कितनी जल्दी बन गया। और अब की बार यह इन्होंने क्या किया, पीला गुलाब का फूल कर दिया।
चलिए, यहाँ ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, चाहे पीला लगाइए चाहे लाल लगाइए। फिर एक गुलाब बना दिया। अब की बार ये शायद कलर ही ख़त्म हो गया है। अरे इन्होंने तो नीला भी बना दिया। चलिए जो भी मिले, मेरा केक है, चाहे जौन से कलर में आप बनाइए। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। एक एक करके उन्होंने सजा दिया है, एक एक करके बनाते जा रहे हैं। देखिएगा बस बनता जा रहा है, कलर चेंज होता जा रहा है, इसकी सुंदरता बढ़ती जा रही है। एक और फूल लगा दिया, लो एक और लगा दिया। शायद अब फिनिश हो गया। ओहो अभी बचा, एक और फूल लगा दिया। लीजिए केक तो बनके तैयार हो गया है। अब पता नहीं कौन इसको काटेगा, लेकिन मेरा तो मन हो रहा है कि इसे बिल्कुल ना बिगाड़ा जाए। ऐसा है ऐसा ही रख दिया जाए, गुलदस्ते की तरीके से कमरे में सजा कर। अरे अब तो ये और डेकोरेट से कर दे रहे हैं। अच्छा अब क्या बनने जा रहा है? ओह तितली बनने जा रही है। चलिए तितली बनते भी आप देख लीजिए। अब आप सोच रहे होंगे ये तो उन्होंने फूल बना दिए। अरे रुकिए, देखते जाइए, धीरे धीरे तितली ही बनेगी। लीजिए इसके ऊपर एक और डिजाइन डाल दी इन्होंने, यानी कि अब ये तितली के शेप में आने वाला है। अब भाई ये तो कारीगर ही जानते हैं कि उनकी सोच क्या होती है। वो पहले से सोच लेते हैं मुझे बनाना क्या है और कैसे बनाना है। बस ये बन गई तितली। लीजिए अब बन के तैयार हो गया बिल्कुल परफेक्ट केक। अब भाई इसमें और कुछ तो नहीं करना है, नहीं करना है भैया उनको। अब तो बिल्कुल परफेक्ट बना चुके हैं। कितना सुंदर लग रहा है। अगर आपको अन्य रेसिपी देखनी है तो कमेंट में ज़रूर लिखें। फ़िलहाल मैं एक दो डेमो आपको अभी और दिखा देता हूँ। ये रखे हुए साइड में डार्क चॉकलेट केक, देखिएगा कितने सुंदर लग रहे हैं। एक एक केक बहुत ही सुंदर लग रहा है और यकीन मानिए बिल्कुल HD क्वालिटी में है। क्या आपको केक की इस तरीके की ढेर सारी रेसिपी देखनी है? अगर देखनी है तो कमेंट में ज़रूर हमें बताएं और कौन कौन सी देखनी है ये भी बताएं।